सुबह का ब्राइट दिन, शहर फुल बिजी और बिग कैट अपनी ब्लू टैक्सी यूनिफॉर्म में सनग्लासेस पहने रेडी खड़ी है। तब वही इनसेन हार्ड वर्किंग कैट भागती हुई आती है, हाथ में टिफिन, घड़ी देखती हुई। ऑफिस लेट हो गया, बॉस गुस्सा करेगा। बिग कैट सिर्फ एक लाइन बोलती है, चिल, आज ट्रैफिक से मैं लड़ूंगी। टैक्सी फुल स्पीड में निकलती है। सिग्नल पर गोट्स, रोड पर डक्स, स्कूल बस के बीच से जिगजैग। इनसेन कैट बोलती जाती है, आज प्रेजेंटेशन है, प्रमोशन या टर्मिनेशन। बिग कैट मिरर में देखकर कहती है, मेहनत वाली बिल्ली कभी पीछे नहीं होती। टैक्सी ऑफिस के गेट पर लास्ट सेकंड में रुकती है। इनसेन कैट खुशी से चिल्लाती है, मैं सिलेक्ट हो गई। बिग कैट स्माइल करती है, अब लंच मेरी तरफ से, सारे इंसान के लिए।